बिना ज्यादा समय बर्बाद किए चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की ओर। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले मैं आपसे बस एक छोटी सी बात कहना चाहता हूं। इस कहानी को सुनते समय थोड़ा इमेजिन कीजिएगा। ऐसा सोचिए जैसे उस कहानी में और कोई नहीं है, सिर्फ आप ही हैं। जो कुछ उस रात हुआ वो सब आपके साथ हो रहा है, क्योंकि आज जो घटना मैं आपको बताने जा रहा हूं वो सिर्फ सुनने में ही नहीं, महसूस करने में भी उतनी ही डरावनी है। ये बात पिछले साल की है। मैं कुछ दिनों के लिए अपने गांव गया हुआ था, शहर की भागदौड़ से दूर। मेरा गांव बहुत शांत जगह है। दिन में वहां सब कुछ सामान्य लगता है, लेकिन रात में वहां का माहौल बिल्कुल बदल जाता है। उस रात करीब 11 बजे का समय था। पूरा गांव सो चुका था। दूर कहीं कुत्तों के भौंकने की आवाज आ रही थी और बीच बीच में ठंडी हवा चल रही थी। मैं अपने कमरे में लेटा हुआ था, लेकिन मुझे बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही थी। मैं बस छत की तरफ देख रहा था और सोने की कोशिश कर रहा था। तभी अचानक मुझे लगा जैसे घर के पीछे से कोई आवाज आई। पहले मैंने ध्यान नहीं दिया। मैंने सोचा शायद कोई जानवर होगा, लेकिन कुछ सेकंड बाद वही आवाज फिर से आई। इस बार आवाज थोड़ी साफ थी। ऐसा लग रहा था जैसे कोई मिट्टी पर धीरे धीरे चल रहा हो। अब मैं पूरी तरह उठकर बैठ गया। पूरा घर शांत था, लेकिन घर के पीछे किसी के चलने की आवाज साफ सुनाई दे रही थी। मेरे मन में कई सवाल आने लगे। इतनी रात को घर के पीछे कौन हो सकता है? हमारे घर के पीछे तो कोई रास्ता भी नहीं है। वहां सिर्फ खाली जमीन है और कुछ पुराने पेड़। मैंने खुद को समझाया, शायद कोई कुत्ता होगा। लेकिन तभी एक ऐसी आवाज आई जिसे सुनकर मेरे शरीर में सिहरन दौड़ गई। मुझे पायल की हल्की आवाज सुनाई दी, छन छन, बहुत धीमी लेकिन बिल्कुल साफ। अब मेरे दिमाग में सिर्फ एक ही सवाल था, इतनी रात को घर के पीछे पायल पहनकर कौन चल रहा है? कुछ देर तक मैं चुपचाप बैठा रहा, लेकिन मेरी जिज्ञासा बढ़ती जा रही थी। आखिरकार मैंने फैसला किया कि मुझे जाकर देखना चाहिए। मैंने पास रखा अपना मोबाइल उठाया, उसकी टॉर्च ऑन की, फिर धीरे धीरे कमरे का दरवाजा खोला। पूरा घर अंधेरे में डूबा हुआ था। मैं बहुत धीरे धीरे बाहर की तरफ बढ़ने लगा। जैसे ही मैं आंगन में पहुंचा, ठंडी हवा का तेज झोंका मेरे चेहरे से टकराया। चारों तरफ गहरा सन्नाटा था, लेकिन घर के पीछे मुझे अभी भी हल्की हल्की पायल की आवाज सुनाई दे रही थी। और सच बताऊं, अब मेरे दिल की धड़कन बहुत तेज हो चुकी थी। मैं धीरे धीरे घर के पीछे की तरफ बढ़ने लगा। मेरे कदम बहुत हल्के थे, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि अगर वहां कोई है तो उसे मेरी आहट मिल जाए। मेरे हाथ में मोबाइल की टॉर्च थी, जिसकी रोशनी बस कुछ कदम तक ही जा रही थी। बाकी सब कुछ अंधेरे में छिपा हुआ था। और तभी जैसे ही मैं घर के पीछे पहुंचा, पायल की आवाज अचानक बंद हो गई। अब वहां बिल्कुल सन्नाटा था। मैं कुछ सेकंड तक वहीं खड़ा रहा। मैं ध्यान से सुनने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अब कोई आवाज नहीं आ रही थी। सिर्फ हवा चल रही थी और पेड़ों की हल्की सरसराहट। तभी मैंने मोबाइल की रोशनी जमीन पर डाली, और जो मैंने देखा उसे देखकर मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई। जमीन पर गीले पैरों के निशान थे। ऐसा लग रहा था जैसे कोई अभी अभी वहां खड़ा था। मैं कुछ सेकंड तक उन निशानों को देखता रहा। फिर मैंने ध्यान से देखा, वो निशान आगे की तरफ जा रहे थे। लेकिन अजीब बात यह थी, कुछ कदम बाद वो निशान अचानक गायब हो गए, जैसे कोई हवा में ही गायब हो गया हो। अब मेरे मन में डर धीरे धीरे बढ़ने लगा था। मैंने सोचा कि मुझे वापस अंदर चले जाना चाहिए, लेकिन जैसे ही मैं मुड़ने वाला था, तभी मेरे पीछे से किसी ने बहुत धीरे से कहा, तू मुझे देख क्यों नहीं रहा? मेरी सांस एकदम रुक गई। मेरा पूरा शरीर जैसे जम गया था। कुछ सेकंड तक मैं बिल्कुल हिल भी नहीं पाया। फिर मैंने हिम्मत करके धीरे धीरे पीछे मुड़कर देखा। मैंने मोबाइल की टॉर्च उस दिशा में डाली, लेकिन वहां
फिर से कोई नहीं था, सिर्फ अंधेरा और हवा में हिलते हुए पेड़। मैं खुद को समझाने लगा कि शायद ये मेरा भ्रम है, शायद डर की वजह से मुझे ऐसा लग रहा है। लेकिन तभी मेरे बिल्कुल पास से फिर वही पायल की आवाज आई। इस बार आवाज इतनी करीब थी जैसे कोई मेरे ठीक पीछे खड़ा हो। अब मेरे हाथ कांपने लगे थे। मैंने जल्दी से टॉर्च चारों तरफ घुमाई। तभी मेरी नजर थोड़ी दूर एक पुराने नीम के पेड़ पर पड़ी और मुझे लगा जैसे उस पेड़ के पीछे कोई खड़ा है। मैं कुछ सेकंड तक उसी तरफ देखता रहा, फिर धीरे धीरे उस पेड़ की तरफ बढ़ने लगा। जैसे जैसे मैं पेड़ के करीब जा रहा था, मेरे दिल की धड़कन और तेज होती जा रही थी। जब मैं बिल्कुल पेड़ के पास पहुंचा, मैंने तुरंत टॉर्च उस तरफ घुमाई, लेकिन वहां फिर से कोई नहीं था। लेकिन पेड़ के नीचे जमीन पर फिर से वही गीले पैरों के निशान दिखाई दे रहे थे। इस बार निशान कुछ अलग थे। वो निशान पेड़ के चारों तरफ घूम रहे थे, जैसे कोई उस पेड़ के आसपास चक्कर लगा रहा हो। और तभी मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई मुझे ऊपर से देख रहा है। मैंने धीरे धीरे सिर उठाकर पेड़ की तरफ देखा। पेड़ की टहनियां हवा में हिल रही थीं, लेकिन टहनियों के बीच मुझे कुछ सफेद सा दिखाई दिया। ऐसा लग रहा था जैसे कोई सफेद कपड़ा टहनी से लटक रहा हो। लेकिन अजीब बात यह थी, हवा चलने के बावजूद वो चीज बिल्कुल स्थिर थी। और तभी मेरे कान के बिल्कुल पास से फिर वही आवाज आई, तू मुझे ढूंढ रहा है। उस आवाज को सुनकर मेरी रीढ़ की हड्डी तक ठंडी हो गई। मुझे साफ महसूस हो रहा था जैसे कोई मेरे बिल्कुल पास खड़ा है। लेकिन जब भी मैं पीछे मुड़कर देखता, वहां कोई नहीं होता था। अब मेरे हाथ में पकड़ा मोबाइल भी हल्का हल्का कांप रहा था। और सच बताऊं, अब मुझे वहां एक सेकंड भी खड़ा रहना सही नहीं लग रहा था। मैंने जल्दी से वापस घर की तरफ मुड़ने की कोशिश की, लेकिन तभी मेरा मोबाइल अचानक फ्लिकर करने लगा। टॉर्च की रोशनी कमजोर होने लगी। एक बार रोशनी तेज होती, फिर अचानक धीमी हो जाती, और फिर मोबाइल की स्क्रीन अचानक बंद हो गई। अब चारों तरफ सिर्फ अंधेरा था, इतना गहरा अंधेरा कि मुझे अपने हाथ भी दिखाई नहीं दे रहे थे। अब मुझे सिर्फ 3 चीजें सुनाई दे रही थीं, मेरी तेज सांसें, पेड़ों की सरसराहट और पायल की आवाज। लेकिन इस बार पायल की आवाज मेरे चारों तरफ से आ रही थी, छन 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 छन। ऐसा लग रहा था जैसे कोई मेरे चारों तरफ घूम रहा हो। मेरा दिल बहुत तेज धड़क रहा था और अब मुझसे वहां खड़ा नहीं रहा गया। मैं जितनी तेजी से भाग सकता था, उतनी तेजी से घर की तरफ भागने लगा। मिट्टी पर मेरे कदमों की आवाज बहुत तेज हो रही थी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कोई मेरे पीछे पीछे भाग रहा हो। पायल की आवाज भी मेरे साथ साथ आ रही थी, छन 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 छन, जैसे वो चीज मेरे बिल्कुल पीछे हो। मैं तेजी से आंगन में पहुंचा। घर का दरवाजा बस कुछ ही कदम दूर था। मैंने दौड़कर दरवाजा खोला और तुरंत अंदर घुस गया, फिर जोर से दरवाजा बंद कर दिया। अब मेरी सांसें इतनी तेज चल रही थीं कि मुझे खुद अपनी धड़कन सुनाई दे रही थी। मैं दरवाजे के सहारे खड़ा था। कुछ सेकंड तक बाहर से कोई आवाज नहीं आई। मुझे लगा शायद अब सब खत्म हो गया। लेकिन तभी बहुत धीरे से दरवाजे के ठीक बाहर पायल की आवाज आई, छन छन। ऐसा लग रहा था जैसे कोई दरवाजे के सामने खड़ा हो। मैं बिल्कुल हिल भी नहीं पा रहा था। तभी दरवाजे पर 3 बार दस्तक हुई, ठक ठक ठक। उस पल मेरे शरीर में जैसे जान ही नहीं बची थी। मैं पूरी रात वहीं बैठा रहा। मैंने दरवाजा खोलने की हिम्मत नहीं की, ना ही मैं खिड़की के पास गया। बस सुबह होने का इंतजार करता रहा। उस रात मुझे बिल्कुल भी नींद नहीं आई। जैसे तैसे सुबह हुई। सूरज की रोशनी आते ही मेरे अंदर थोड़ी हिम्मत आई। मैं धीरे धीरे दरवाजे के पास गया और दरवाजा खोला। फिर घर के पीछे जाकर देखा, वहां जमीन पर फिर से वही गीले पैरों के निशान थे। लेकिन इस बार वो निशान सीधे मेरे घर के दरवाजे तक आए थे और दरवाजे के पास आकर अचानक गायब हो गए थे। उस दिन मैंने ये बात गांव के कुछ लोगों को बताई।
उन्होंने मेरी पूरी बात ध्यान से सुनी। फिर गांव के एक बुजुर्ग आदमी ने मुझसे कहा, तुम जिस जगह खड़े थे वहां कई साल पहले एक औरत की मौत हुई थी। उस बुजुर्ग ने कहा, लोग कहते हैं कभी कभी रात में उसकी पायल की आवाज सुनाई देती है। उस दिन के बाद मैंने कभी रात में घर के पीछे जाने की हिम्मत नहीं की। लेकिन आज भी जब कभी मैं अपने गांव जाता हूं और रात में बाहर सन्नाटा होता है तो कभी कभी मुझे ऐसा लगता है जैसे कोई धीरे धीरे मिट्टी पर चल रहा हो और दूर कहीं पायल की हल्की आवाज गूंज रही हो, छन छन। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आज की ये रहस्यमयी कहानी आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर सच में इस कहानी ने आपको थोड़ा भी डराया या रोमांचित किया हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। और अगर आप ऐसी ही सच्ची और रहस्यमयी घटनाओं की कहानियां सुनना पसंद करते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि यहाँ हर कहानी के पीछे छुपा होता है एक नया रहस्य और एक नया डर।